हेलो 64 फीट के नीचे बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग करने चलते हैं शुरू करते हैं स्टार्ट करें। तो ट्रॉली में मौजूद है, हम लेके चलते हैं नीचे। बड़ी ट्रॉली में यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बाइक्स हैं, 30 ट्रॉली में। साइड जाने रास्ते में नहीं पता, इस रास्ते पे चलता हूँ। इतनी बड़ी यार कंट्री है, छोटे छोटे रास्ते चलाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन चलाते हैं। तो हम आ चुके हैं, यहाँ से टंगाई भी दिख रही है इस छत से। तो आप देख सकते हैं गाड़ी भी हमारी तो इस नस्ल की गाय है, मैं खरीद लेता हूँ। तो हम देख सकते हैं हमारे कंटेनर में हम गाय खरीद चुके हैं। कंटेनर गाय का भर चुका है, तो अब लेके चलेंगे हम अपने घर की तरफ। लेकिन आज के लिए इतने पर, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम आपके साथ